पढ़कर वो ऐसे भूल गया जैसे कागज पे इश्तिहार को दिल में चुभने लगा है खार कोई पड़ गई है कहीं दरार को। आप सभी की उपस्थिति को प्रणाम निवेदित करता हूँ। शुरू करता हूँ पहले शेर से कि मैं दीवानों की मंजिल हूँ, मुझे आसान मत समझो। मैं दीवानों की मंजिल हूँ, मुझे आसान मत समझो। मैं सर से पांव तक दिल हूँ, मुझे आसान मत समझो। क्या बात है, वाह भाई वाह। मैं दीवानों की मंजिल हूँ, मुझे आसान मत समझो। मैं सर से पांव तक दिल हूँ, मुझे आसान मत समझो। और शेर आप तक पहुंच जाए कि शबाब आते ही जो सारी हदों को तोड़ सकता है, कि शबाब आते ही जो सारी हदों को तोड़ सकता है, शबाब आते ही जो सारी हदों को तोड़ सकता है, मैं उस दरिया का साहिल हूं, मुझे आसान मत समझो। वाह भाई वाह। और जितनी भी खूबसूरत लड़कियां यहां पर बैठी हुई हैं, मैं उन सबको ये शेर, हालांकि सारी खूबसूरत होती हैं, बस चश्मा अपना अलग अलग होता है। मैं शेर अर्ज करता हूं कि वो एक लड़की जो अपना अक्स तक छूने नहीं देती, वो एक लड़की जो अपना अक्स तक छूने नहीं देती, मैं उसके होठ का तिल हूं, मुझे आसान मत समझो। वाह भाई वाह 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 वाह, क्या बात है, वाह। मैं उसके होठ का गहरी बात हूं, मुझे आसान मत समझो। और शेर ये है कि गुजारिश सिर्फ ये है मुझको शिद्दत से सुना जाए, गुजारिश सिर्फ ये है मुझको शिद्दत से सुना जाए। मैं पूरी एक महफिल हूं, मुझे आसान मत समझो। मैं पूरी एक महफिल हूं, मुझे आसान मत समझो। और गजल के शेर कुछ और अर्ज करता हूं कि जिन रास्तों से मुझको पुकारा नहीं गया, जिन रास्तों से मुझको पुकारा नहीं गया, उन पर कभी मैं दोस्त दोबारा नहीं गया। जिन रास्तों से मुझको पुकारा नहीं गया, उन पर कभी मैं दोस्त दोबारा नहीं गया। और एक शब्द है समत, जिसका मतलब होता है ओवर साइड। यहां से शेर पहुंचे, जिन रास्तों से मुझको पुकारा नहीं गया, उन पर कभी मैं दोस्त दोबारा नहीं गया। कि सागर की समत बढ़ती रही उम्र भर नदी, सागर की समत बढ़ती रही उम्र भर नदी, लहरों के साथ कोई किनारा नहीं गया। सागर की समत बढ़ती रही उम्र भर नदी, लहरों के साथ कोई किनारा नहीं गया। और इस जिंदगी में मैंने जो दो चार अच्छे शेर लिखे हैं, उसमें से एक शेर, और जिस शेर के लिए गजल लिखी, आप तक पहुंच जाए तो मजा आ जाएगा, मेरा आना यहाँ सार्थक हो जाएगा। कि जिन रास्तों से मुझको पुकारा नहीं गया, उन पर कभी मैं दोस्त दोबारा नहीं गया। कि देखा था मुस्कुरा के मुझे उसने पहली बार, देखा था मुस्कुरा के मुझे उसने पहली बार, नजरों से आज तक वो नजारा नहीं गया। देखा था मुस्कुरा के मुझे उसने पहली बार, नजरों से आज तक वो नजारा नहीं गया। और हर कवि और हर कविता सुनने वाले का दर्द एक शेर में है, आप तक शेर पहुंच जाए। कि हैरत के साथ उससे पशेमा हूं आज भी, पशेमा कहते हैं शर्मिंदा होना। कि हैरत के साथ उससे पशेमा हूं आज भी, हैरत के साथ उससे पशेमा हूं आज भी। एक ख्वाब था जो मुझसे सवारा नहीं गया, एक ख्वाब था जो मुझसे सवारा नहीं गया। और इससे भी गहरा दर्द, आप जिंदगी में कुछ भी बन जाइए,
लेकिन कहीं ना कहीं ये टीस रहती है मैडम। तब शेर अर्ज करता हूं कि तेरे बगैर उम्र तो मैंने गुजार दी, तेरे बगैर उम्र तो मैंने गुजार दी, एक पल मगर सुकून से गुजारा नहीं गया, एक पल मगर सुकून से गुजारा नहीं गया। मैं दूसरी गजल सुनाऊं उससे पहले कुछ चार चार पंक्तियों के माध्यम से आपके बीच कुछ अच्छी बातें रखना चाहता हूं कि तुझसे एक बात बोलनी थी, खैर जाने दे। तुझसे एक बात बोलनी थी। सर आप बहुत मतलब मजे से सुन रहे हैं, मैं आपको निवेदित करता हूं पंक्तियां, सुनिएगा। तुझसे एक बात बोलनी थी, खैर जाने दे, दांत से गांठ खोलनी थी, खैर जाने दे। तुझसे एक बात बोलनी थी, खैर जाने दे, दांत से गांठ खोलनी थी। और अगली पंक्ति आप तक पहुंच जाए तो बस मजा ही आ जाएगा कि दांत से गांठ खोलनी थी, खैर जाने दे। तेरे हाथों की चाय और मीठा इतना कम, तेरे हाथों की चाय और मीठा इतना कम, यार उंगली तो घोलनी थी। तेरे हाथों की चाय और मीठा इतना कम, यार उंगली तो घोलनी थी, खैर जाने दे। और इसी गोत्र की और चार पंक्तियां निवेदित करता हूं कि कितना बोला था शुगर कम कर दे। बहुत सारे डायबिटीज के मरीज यहां भी बैठे होंगे, एक हमारे मंच पर भी हैं, उनकी एक ही डिमांड होती है कि यार मीठा कम डालना। लेकिन इसको शायरी में कितनी खूबसूरती के साथ आप ढाल सकते हो। मैं पंक्ति निवेदित करता हूं, सुनिए। कितना बोला था शुगर कम कर दे, तेरी मिश्री सी नजर कम कर दे। कितना बोला था शुगर कम कर दे, तेरी मिश्री सी नजर कम कर दे। और अगली पंक्ति संभालिएगा कि तेरी मिश्री सी नजर कम कर दे, तू जो मुझे देख मुस्कुराती है, कि मुस्कुराती है मुझे देख के, तू मुस्कुराती है मुझे देख के, तू अच्छा लगता है मगर कम कर दे। मुस्कुराती है मुझे देख के, अच्छा लगता है मगर कम कर दे। और इसी में एक बड़ा खूबसूरत शेर है कि लोग मिलते हैं बिछड़ जाते हैं। ये जो कहते हैं ना कि भाई तेरे बिना मर जाऊंगा, तेरे बिना जी नहीं पाऊंगा, मैं सच कह रहा हूं कोई मरता मराता नहीं है। अगर सच में लोग मोहब्बत में मर रहे होते तो हम 140 करोड़ नहीं होते। और अगर सच में मर रहे होते ना प्यार में, तो ये जो मंच पे जितने लोग बैठे एक भी नहीं बैठा होता, क्योंकि ये तो आते ही उसी रास्ते से हैं कि कितना बोला था शुगर कम कर दे, तेरी मिश्री सी नजर कम कर दे। कि लोग मिलते हैं बिछड़ जाते हैं। जिंदगी में कभी जब भी लगे कि यार इसके बिना जी नहीं पाऊंगी या जी नहीं पाऊंगा, तो मेरा शेर याद रखना कि लोग मिलते हैं बिछड़ जाते हैं, कुछ नहीं होता है डर कम कर दे। कुछ नहीं होता है डर कम कर दे। अच्छा, इसी क्रम में चार पंक्तियां, देश में लगभग हर महीने हर साल चुनाव होते हैं। मैंने राजनीति पर बहुत लिखा, भरपूर लिखा। जब ये चार पंक्तियां मैंने लिखी तो उसके बाद मुझे लगा नहीं कि यार अब राजनीति पर लिखने की जरूरत है। सर निवेदन करता हूं, आप दिल्ली की राजनीति ले लो, केंद्र की ले लो, किसी प्रांत की ले लो, मैं पंक्ति निवेदित करता हूं। और राजनीति की मुझे लगता है कि इस युवा पीढ़ी को जितनी समझ है अपने जमाने में हमें नहीं थी,
तब मैं पंक्ति निवेदित करता हूँ, सुने तो कि दोबारा जीत जाता है, दोबारा जीत जाता है। शेर आप तक पहुंच जाएगा तो मजा आ जाएगा। दोबारा जीत जाता है, दोबारा जीत जाता है, हकीकत हार जाती है, तमाशा जीत जाता है। हकीकत हार जाती है, तमाशा जीत जाता है। और शेर, ये कहानी आपने सुनी होगी, तो क्यों हर शख्स के किरदार पर खरगोश हावी है, तो क्यों हर शख्स के किरदार पर खरगोश हावी है, कहानी में तो लिखा था कि कछुआ जीत जाता है। तो क्यों हर शख्स के किरदार पर खरगोश हावी है, कहानी में तो लिखा था कि कछुआ जीत जाता है। एक गजल के 2-3 शेर अर्ज करता हूं, और खास तौर से यहां खास मौका है इसलिए अर्ज करता हूं, सुने कि जवानी में ये रात भर काटता है, जवानी में ये रात भर काटता है, किसी से बिछड़ने का डर काटता है। कि जवानी में ये रात भर काटता है, किसी से बिछड़ने का डर काटता है, और जो कटता नहीं काटने से वो एक पल, जो कटता नहीं। शेर पहुंच जाए तो आपका स्नेह आशीर्वाद आपकी तालियों की शक्ल में मांगता हूं कि जो कटता नहीं काटने से वो एक पल, वही एक पल उम्र भर काटता है। जो कटता नहीं काटने से वो एक पल, वही एक पल उम्र भर काटता है। और शेर बस पहुंच जाए आप तक तो मेरा आना यहां सार्थक हो जाएगा। वो भीतर मेरे जाने क्या रख गया है। जितने भी मोहब्बत करने वाले हैं, जिन्होंने की है या करने वाले हैं, ये शेर याद रखिएगा। एक खलिस कहीं रह जाती है कि वो भीतर मेरे जाने क्या रख गया है, वो भीतर मेरे जाने क्या रख गया है, इधर काटता है उधर काटता है। वो भीतर मेरे जाने क्या रख गया है, इधर काटता है उधर काटता है। तो कोई कहने लगे मैंने मोहब्बत की, आपको कैसे समझ में आएगा, कैसे हुई, क्या हुआ? तब कहीं ना कहीं वो प्रेम जब तक अनुभूति के रूप में आपको नहीं होगा, आपको समझ में नहीं आएगा। तब शेर अर्ज करता हूं, सुनिएगा कि मैं मरने से पहले यकीन कैसे करता, मैं मरने से पहले यकीन कैसे करता, वो आंखों से लोगों के सर काटता है। मैं मरने से पहले यकीन कैसे करता, वो आंखों से लोगों के सर काटता है। और गजल का आखिरी शेर अर्ज करता हूं कि मुझे शाख से काटना है वो कांटा, मुझे शाख से काटना है वो कांटा, जो कांटा मोहब्बत के पर काटता है। मुझे शाख से काटना है वो कांटा, जो कांटा मोहब्बत के पर काटता है। और एक गजल यहां से तरन्नुम में सुन लीजिए। बेबसी तिश्नगी रत जगे यादो गम हिजर क्या कुछ नहीं, बेबसी तिश्नगी रत जगे यादो गम हिजर क्या कुछ नहीं। बस आप शेर सुन लीजिए, ताली अच्छा लगे बाद में बजा दीजिएगा। बेबसी तिश्नगी रत जगे याद गम हिजर क्या कुछ नहीं, वैसे सब कुछ वही है कहानी में मेरी, नया कुछ नहीं। वैसे सब कुछ वही है कहानी में मेरी, नया कुछ नहीं। और शेर अर्ज करता हूं, सुने। मेरा क्या ले गई मैंने ये सोच कर उसको जाने दिया, मेरा क्या
ले गई मैंने ये सोच कर उसको जाने दिया। मेरा क्या ले गई मैंने ये सोच कर उसको जाने दिया। बाद रुखसत के देखा पलट कर तो पीछे रहा कुछ नहीं। बाद रुखसत के देखा पलट कर तो पीछे रहा कुछ नहीं। बेबसी तिश्नगी रत जगे यादो हम हिजर क्या कुछ नहीं। और एक शब्द है शराब, नॉट शराब। बस से का और शे का अंतर है, लेकिन इसको पी के झूमता है शराब को आदमी, और उसे देख के झूमता है। मीनिंग में बता देता हूं। शराब का मतलब होता है एक ऐसा भ्रम, एक ऐसा इल्यूजन कि हम देखते कुछ हैं, दिखता कुछ और है। या हिंदी में उसका मीनिंग होता है मृग मारीचिका। बस यहां से शेर अर्ज करें। जीवन में जो कुछ अच्छे शेर लिखे हैं वो अर्ज करता हूं सर। मैडम सुन। उसकी आंखों में थी वो जो रंगीन बस्ती शराबों की थी। उसकी आंखों में थी वो जो रंगीन बस्ती शराबों की थी। उसकी आंखों में थी वो जो रंगीन बस्ती शराबों की थी। मुझको दिख तो बहुत कुछ रहा था वहां, वैसे था कुछ नहीं। मुझको दिख तो बहुत कुछ रहा था वहां, वैसे था कुछ नहीं। और एक शब्द होता है हम सफर। अब इसको जब हम सफर बोलते हैं, हम सफर का मतलब होता है साथ चलने वाला, लेकिन जब इसको तोड़ देते हैं हम तो हम अलग हो जाता है, सफर अलग हो जाता है। अब इस दोनों शब्दों का मजा लीजिएगा। जब सफर हो चुका हम सफर की हकीकत से वाकिफ हुए। देखिए जिंदगी की विडंबना ये है कि ये समझ में तब आती है जब खत्म होने को होती है। वहां से शेर मैंने निकाला है। जब सफर हो चुका हम सफर की हकीकत से वाकिफ हुए। जब सफर हो चुका हम सफर की हकीकत से वाकिफ हुए। और पंक्ति आप तक पहुंचे तो मजा आ जाएगा। जब सफर हो चुका हम सफर की हकीकत से वाकिफ हुए। या तो होता है सब दो दिलों की कहानी में, या कुछ नहीं। या बेबसी तिश्नगी रत जगे यादो हम हिजर क्या। और अंत में जो गीत का उसका मुखड़ा मैं सुना देता हूं, जो फिल्म में आए थे। हालांकि 4-5 फिल्मों के लिए मैंने लिखा, लेकिन जो मुझे पसंद था एक्चुअली, मुखड़ा उनको पसंद आया, उसके बाद उन्होंने इस पर पूरा गीत लिखवाया। लेकिन मैं इसको दूसरे तरीके से सुनाता हूं, सुनिएगा। दिल में चुभने, राहत जी ने अपने तरीके से गाया है। आप यूट्यूब पे डालेंगे इश्तिहार तो ये गाना आ जाएगा। दिल में चुभने लगा है खार कोई। खार तो समझते होंगे, नहीं समझते? कांटे को कहते हैं खार। दिल में चुभने लगा है खार कोई, पड़ गई है कहीं दरार कोई। दिल में चुभने लगा है खार कोई, पड़ गई है कहीं दरार कोई। शेर सुना। मुझको पढ़कर वो ऐसे भूल गया
मुझको पढ़कर वो ऐसे भूल गया, मुझको पढ़कर वो ऐसे भूल गया, जैसे कागज पे इश्तिहार को दिल में चुभने लगा है खार, कोई पड़ गई है कहीं दरार को। और शेर अर्ज करता हूं, सुने। दिल जिगर हम संभालते कब तक, दिल जिगर हम संभालते कब तक, दिल जिगर हम संभालते कब तक, वार करता था बार बार कोई दिल में चुभने। और अंतिम शेर अर्ज करता हूं और इसी के साथ मैं विदा चाहूंगा, फिर कभी मिले तो फिर कभी कुछ सुनाने का सिलसिला बनेगा। ये शेर मेरा नहीं है, ये शेर आपका भी है, इस मंच पर बैठे हुए हर व्यक्ति का शेर है। शेर अर्ज करता हूं, बस आप तक पहुंच जाए तो मजा आ जाएगा। मैं नहीं जानता उसे लेकिन, मैं नहीं जानता उसे लेकिन, मैं नहीं जानता उसे लेकिन, मुझ में रहता है बेकरार कोई, मुझ में रहता है बेकरार कोई, दिल में चुभने लगा है खार, कोई पड़ गई है कहीं दरार कोई।